तो दोस्तों आज का फैक्ट ये है रेलवे के बारे में। तो दोस्तों रेलवे ने अपने यात्रियों के लिए डेस्टिनेशन अलर्ट वेकअप अलार्म नाम की सर्विस की शुरुआत की है। जी हाँ, डेस्टिनेशन अलर्ट वेकअप अलार्म तो नाम की सर्विस की शुरुआत की है, जिससे ट्रेन में सो जाने से स्टेशन छूटने की चिंता अब खत्म हो चुकी है, क्योंकि आपका स्टेशन आने के 20 मिनट पहले अब रेलवे आपको जगह देगा। रेलवे इसके लिए आपसे सिर्फ और सिर्फ 3 रुपये फीस लेगा। जी हाँ, 3 रुपये फीस लेगा, मतलब 5 भी ले सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।